सर्दियों के मौसम में अमरूद लगभग हर किसी को पसंद होता है। सर्दी खांसी से बचाता है अमरूद। सर्दियों के दिनों में सर्दी खांसी की समस्या होना आम बात है। डायबिटीज से बचाता है अमरूद। अमरूद ब्लड शुगर को कंट्रोल करता है। दिल की बीमारियों से बचाता है अमरूद। दिल के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद होता है अमरूद। अमरूद में केले के बराबर पोटेशियम पाया जाता है, जो दिल की सेहत को दुरुस्त रखता है। अमरूद और इसके पत्तों का अर्क ब्लड शुगर कंट्रोल करता है। अमरूद और इसकी पत्तियों में मौजूद विटामिन सी और आयरन सर्दी खांसी में आराम देता है। अमरूद में 80% तक पानी होता है, जो स्किन को हाइड्रेट रखने का काम करता है। इसमें फोलेट और लाइकोपीन जैसे ज़रूरी पोषक तत्व भी पाए जाते हैं। अमरूद कई सारे एंटीऑक्सीडेंट, विटामिन सी, पोटेशियम और फाइबर से भरपूर होता है। इसलिए हमें अमरूद का सेवन सर्दियों के मौसम में अवश्य करना चाहिए, ताकि हम सब अपने शरीर को स्वस्थ रख सकें और इन सारी बीमारियों से बच सकें।